दोस्तों, मुन्नी खेतों में काम कर रही होती है कि तभी एक छोटा सा बच्चा मुन्नी के पास आता है और बताता है कि उसकी माँ की तबीयत बहुत खराब है। ये सुनते ही मुन्नी दौड़कर अपनी माँ के पास जाती है और देखती है कि उसकी माँ की तबीयत बहुत खराब थी। वो तुरंत ही अपनी साइकिल निकलती है और दौड़कर डॉक्टर पास जाती है और डॉक्टर को अपनी माँ की तबीयत के बारे में बताती है। डॉक्टर तुरंत ही उसको बहुत ढेर सारी दवाई देता है। मुन्नी सारी दवाई लेकर दौड़कर अपनी माँ के पास आती है और सारी दवाई वह अपनी माँ को खिला देती है। कुछ ही समय बाद मुन्नी की माँ एकदम ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, मुन्नी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।